मेरा भाई, आप अपना मुस्तकबिल तो नहीं बदल सकते, लेकिन एक चीज बदलने की ताकत आप भरपूर रखते हैं, वो है आपकी आदत। जब आप अपनी आदत को बदल लेंगे, वो आदत आपका मुस्तकबिल बना देंगी। जितनी जल्दी मेरी इस बात को अंडरस्टैंड कर सकते हो कर लो कि तुम अपना मुस्तकबिल नहीं बदल सकते। अगर बदल सकते हो तो सिर्फ और सिर्फ अपनी आदत को बदल सकते हो। जितनी जल्दी अपनी आदत को बदल लोगे, उसी में मेरा भाई कामयाब जिंदगी पाओगे।